मेरा नाम MS खान है। मैं बहुत परेशान था, तो फिर काफ़ी दिक्कत हुई तो सर के बारे में सर्च किया तो गोरखपुर में मेरे करीब में मिल गया सर, तो मैं यहाँ आया और ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन 90% तो मुझे अभी आराम मिल गया है। बाकी 10% और नेक्स्ट मीटिंग में हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। Are you satisfied? यस सर। Thank you.